ये चिड़िया के बच्चे उड़ने की परीक्षा दे रहे थे, जो अच्छे से उड़ने के कारण पास हो जाते हैं और सभी को डिग्री भी मिल जाती है। लेकिन वही ये कलुआ बतख बिना टेंशन के फेल हो जाता है। मगर तभी सारे बच्चे वहाँ से जाने लगते हैं, क्योंकि सर्दियाँ आने वाली थी। पर वही यह कलुआ बतख सोया रहता है। लेकिन तभी सारे बच्चे वहाँ से उड़कर उत्तर की तरफ जाने लगते हैं, और जब यह उन्हें देखकर उड़ने जाता है तो ना उड़ पाने के कारण वही रह जाता है और सर्दियों के आते ही वहीं फंस जाता है, जिससे उसकी हालत बहुत खराब हो जाती है और वह अपना सर एक पेड़ के छेद में छुपाता है। पर तभी अचानक से बादल हट जाता है और एक डाकिया पंछी आकर उसे लेटर देता है, जिसमें उसकी लॉटरी लगी थी फ्लोरिडा तक फ्री एरोप्लेन का सफर करने की। और जब यह पंछी वहाँ पहुँचने के लिए संघर्ष कर रहे थे तो वही कलुआ बतख बिना मेहनत के उन्हें